बहुत तेज़ बारिश है, बारिश अंधेरी, जानवर भी बेचारे बड़े परेशान खड़े हैं। तो बहुत हवा की आवाज़ है, तेज़ हवा। ये बारिश नज़र आ रही है। अंदर बांधना पड़ेगा इनको, कैसे बांधना है फिर? सारे जानवर नहाने लग रहे हैं, पीछे हो रहे हैं। वो ये बहुत तेज़ स्पीड से बारिश हो रही है।